हे गाइस, कैसे हो आप लोग। गूगल का सामने दिया है, इसे कैसे ठीक करना है मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले लाइक सब्सक्राइब कर दो। आपको सेटिंग में जाना है, वहाँ पे एफएक्ट मैक्स में जाना है और एनिमेशन को क्लासिक करना है और नीचे करके आरडीओ को क्लासिक करना है। तो हमारा जो है वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद मैं स्टार्ट करता हूँ ट्रेनिंग, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद से मैं MI87 गन ले लेता हूँ। तो आवाज़ आप देख ही सकते हैं और रिलोड भी देख सकते हैं अपना रिलोड कैसे कर रहा है।